मैं कहा शूट भी करा लें साथ साथ। ये अंधेरा हो रहा है ना सर। अस्सलाम वालेकुम तमाम भाइयों को। इस टाइम हम लोग लाइव हैं जमाल कैटल फार्म से। अगर आपको मिल रही है स्पेस भाई, थोड़ा थोड़ा साइड में हो जाएंगे प्लीज़ यार। वालेकुम अस्सलाम अयान मलिक। साथ इसका हल्का हल्का चेहरा इधर, हल्का चेहरा इधर, हल्का हल्का चेहरा, हल्का और इधर चेहरा और इधर। हाँ ये और इधर कर, और इधर कर। हाँ ना, सही है। वालेकुम अस्सलाम मोहम्मद उमर आरिफ अब्बासी भाई दुबई से हैं हमारे साथ। ज़बरदस्त भाई। अलादीन है ये पहला बछड़ा जो हम आपको इस वक्त दिखा रहे हैं जमाल कैटल फार्म का। चेहरा खाली इधर कर। हाँ इस तरह थोड़ा और। भाईजान भाईजान प्लीज़ यार। चेहरा करवा के रखो, इधर करवा के रखो। हाँ वापस ले जाए, इधर करवा दो, कोई मसला नहीं। एक बार और वॉक करवा, लेकिन भगाना है, इधर भगाना है, ठीक है। बहुत शुक्रिया मियाँ हमज़ा अफरोज़ा। हेलो। बिल्कुल शेख समीर भाई, अल्लाह का शुक्र है, कराची वालों के मज़े हैं भाई। वालेकुम अस्सलाम सैम सलीम, माशाल्लाह। अलादीन जमाल कैटल फार्म का देसी बनाव में बेहतरीन बछड़ा अलादीन। वालेकुम अस्सलाम, माशाल्लाह। एक वॉक और कराना, फिर बांध दो। एक वॉक और फिर बांध दो, माशाल्लाह भाई। सऊदी अरब से मोहम्मद रफ़ीउद्दीन हैं। सऊदी अरब से हमारे साथ मोहम्मद रफ़ीउद्दीन साहब हैं और अफरोज़ा हमारे साथ श्रीनगर से हैं। पाकिस्तान जिंदाबाद, थैंक यू सो मच। माशाल्लाह माशाल्लाह। बस रोको, इधर रोको, बस माशाल्लाह माशाल्लाह। प्रिंट देखें अलादीन का, माशाल्लाह माशाल्लाह। बांध दो, ये खरगोश निकालना उसके बाद। माशाल्लाह बहुत बड़ा बछड़ा अलादीन जमाल कैटल फार्म से। वालेकुम अस्सलाम ज़ईम मोहम्मद, क्या हाल चाल हैं? वालेकुम अस्सलाम सलीम बशीर, बहुत शुक्रिया। हमज़ा मियाँ नूर, आफ्ताब शेख भाई, कोई टैक्स भी नहीं लग रहा भाइयों। थोड़ा सा पीछे पीछे और साइड में हो जाओ, पीछे की जगह छोड़ दो बस। वालेकुम अस्सलाम सालिम बशीर भाई। टैक्स जो बता रहे थे, टैक्स वगैरह कुछ भी नहीं है, कोई टैक्स नहीं है भाई। आओ जानवर लो, अपने कुर्बानी के लिए लेके जाओ। अजहर भाई रेडी रहो भाइयों, साइड में हो जाओ सारे यार। माशाल्लाह। खरगोश इस टाइम आप कैट वॉक देख रहे हैं खरगोश की, माशाल्लाह। बस रोको, इधर रोको, इधर रोको, बस रोक के रखो अदर। ये वाली पिक्चर, माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। अल्लाह पाक नजरे से बचाए। मोनेसक बिल्कुल जमाल कैटल फार्म आज ओपन हो गया अल्हम्दुलिल्लाह, और आप लोग आ सकते हैं जमाल कैटल फार्म में टेंट में, माशाल्लाह। बिल्कुल ढीला रखें। एक बार और माशाल्लाह माशाल्लाह। इसको ना इधर करके, मुंह इधर करके ना इसको रोज रोक दो। हाँ यहाँ पे बस चार। बात सुनो यार, बस ठीक है, लेके जाके करना। इधर कर लो, घुमा लो, घुमा के मुंह उधर कर दो उसका। बस यहाँ पे, बस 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 और जाने देना, और जाने देना। अब घुमाओ घुमाओ, अब घुमाओ। बस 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 बस। इधर नहीं चाहिए, मुंह उधर चाहिए बछड़े का। ऐसे ही रखना 2 मिनट, 2 मिनट के लिए ऐसे डील करो। सही है माशाल्लाह।
ठीक है, आड़ा लगाओ। अच्छा तमीज पता नहीं। माशाल्लाह। माशाल्लाह। खरगोश जमाल गैरल फार्म का बेहतरीन बछड़ा। वालेकुम अस्सलाम अली इरफान। एक दफ़ा ना इसको उल्टा भगाना, वहाँ ले आओ भगाते हुए। माशाल्लाह। चलो आमीन। रबी मवल बहुत शुक्रिया भाई। वालेकुम अस्सलाम अली आसिफ, बहुत शुक्रिया। सुबह नफीस दुआओं में याद रखें भाई। बस माशाल्लाह यार, अल्लाह पाक नजर बद से बचा। आमीन। ले आ। माशाल्लाह। वकार मलिक वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम साहिल चौधरी। रॉकस्टार खुलवा रहे हैं आप सबके लिए। रॉकस्टार भी देखें जमाल गैरल फार्म का। जी भाई, कुतुब मीनार भी मंगवाते हैं, वेट करें। वालेकुम अस्सलाम हनीफ जावेद। जी सरदार उदय शेख, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है भाई, कैसे हैं आप? तो लग रहा है नहा रहे हैं। बस ऐसा ही है भाई। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो? रॉकस्टार आ रहा है आप सबके लिए। जमाल गैरल फार्म का बेहतरीन बछड़ा, बेहतरीन बना होगा माशाल्लाह माशाल्लाह। क्या कह रहे हो? माशाल्लाह भाई, चाय पीने आ जाओ। इधर ये देख, इस मुंह जो है ना इस तरफ जाएगा इसका बच्चे का। थोड़ा सा पीछे, 2 कदम पीछे लेके मुंह इधर कर दे। माशाल्लाह। लेके जाना घुमा लो। यार ये कौन बंदा आ गया यार, उसको हटा यार। बस रोक लो, अब घुमा लो, फौरन इधर घुमा लो। हाँ ये थोड़ा सा और, जरा सा और, एक कदम उधर, खींच अपनी तरफ, एक कदम उधर करना। अपनी तरफ खींच बेटा, अपनी तरफ। बस यहाँ पे थोड़ा सा और, एक कदम और लेना। पीछे से नहीं, आगे से। बहुत आउट हो गया बेटी, सीधा करके लगाना जानू। बस ये बस वैसे चेहरा ऊपर कर, चेहरा खाली इधर आएगा। हाँ ये माशाल्लाह। रॉकस्टार भाई जमाल गैरल फार्म। चेहरा इधर आने दो। थोड़ा सा चेहरा यहाँ आने दो, हल्का सा। अरे जान, बस ये मोरा सीधा करो, मोरा। जमाल गैरल फार्म का रॉकस्टार एक्सट्रीम हैवी वेट बुल है ये माशाल्लाह। अल्लाह पाक नजरे बद से बचा। एक दफा भगा लो और फिर बांध दो।
बांध दो। वो दोनों गहनी है ना, दोनों गहनी है, वो एक साथ लेकर आओ। हैं? हाँ खुलवा दो। अल्लाह आप सबके लिए 2 घेनियाँ खुलवाई हैं, इंशाल्लाह वो भी मंगवाते हैं, तो आप सबको दिखाते हैं घेनियाँ। एक मिनट आ रही हैं घेनियाँ दोनों। स्टे ट्यून्ड। सुबह नफीस रैबिट जो है वो तो 786 का भाई, लेट्स सी क्या होता है। दोनों गहनी आ रही हैं भाई, ज़रा साइड में हो जाइएगा। माशाल्लाह माशाल्लाह, बस साथ खड़ा करो, बस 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 बस, थोड़ा पीछे करके खड़ा कर, थोड़ा सा पीछे, 2 कदम और पीछे कर लो। जी भाई कुतुब मीनार भी खुलवाते हैं माशाल्लाह। इसका चेहरा इधर कराओ, सामने कैमरे की तरफ। हाँ कैमरे की तरफ कराओ, ठीक है माशाल्लाह। बिल्कुल मेरे भाई दोदानी भाई काफ़ी लोग हैं। अरुण हरिचंद बटरफ्लाई है भाई, वो सुरती कैटल फार्म पे थी, दिखाई थी हम लोगों ने यार। रहो माशाल्लाह। रहो, इधर से आ जाओ यार, पीछे आ रहे हो माशाल्लाह। रेहान। हाँ यार, ये जगह क्लियर कर दो यार। ये देखें माशाल्लाह। ठीक है साथ खड़ी करो, साथ खड़ी करो। हाँ पीछे, इसको पीछे ले जाओ, इसको पीछे ले जाओ। ये दोनों को बराबर कर दो बस, ठीक है ठीक है ठीक है, ज़बरदस्त माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। साथ ये वो भाई को दे दे लाला, ये भाई को दे कुतुब मीनार खोल। कुतुब मीनार खुलवा ले यार। रॉकस्टार। वालेकुम अस्सलाम सलीम बशीर, वालेकुम अस्सलाम अतीक सईद, अब्दुर्रहमान। आपको पेज के प्राइसेस के लिए भाई आना पड़ेगा इधर। अब जो है वो ऑनलाइन सर्विस अवेलेबल नहीं है प्राइसेस के लिए, आपको खुद आना पड़ेगा मेरे प्यारे भाई। चलो टेंट खुल गया भाई, ओपनिंग हो चुकी है ऑफिशियल और जानवर खुल चुके हैं। आपको कोशिश करते हैं हम एक दफ़ा कुतुब मीनार दिखा दें। कुतुब मीनार खड़ा हुआ भी है सामने। माशाल्लाह। कुतुब मीनार माशाल्लाह, बहुत बड़ा ब्राह्मण बछड़ा है ये। माशाल्लाह। भाई आगे आगे बढ़ते, दो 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 भाई देखिए, सबसे बड़े माशाल्लाह। मोहम्मद शबीर खान ये ब्राह्मण ही है। कुतुब मीनार एक साहिवाल बछड़ा जमाल गेल फार्म का।
माशाल्लाह, बहुत बड़ा बछड़ा। अल्लाह पाक नजर बद से बचाए भाई, आमीन। आपको एक नुकरा दिखाते हैं, ये कल भी हमने आप सबको दिखाया था ये नुकरा। अल्लाह अकबर, माशाल्लाह, हसीन और जमील नुकरा जमाल कैटल फार्म का, माशाल्लाह। अली असगर भाई, हमारे प्यारे भाई, रास नहीं होना है इंशाल्लाह नेक्स्ट ईयर भाई। जज़ाकल्लाह अरुण हरीचंद, बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच भाई फॉर ऑल योर लव। कौन बुला रहा है? अस्सलामुअलैकुम हमारे फाइन कैटल की जान। क्या हाल चाल है? अल्लाह कर, मैं आता हूँ मैं, माशाल्लाह। वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल चाल है भाई, कैसे हो? तबीयत कैसी है भाई? ये एक पांडा बुल जमाल कैटल फार्म का, माशाल्लाह। उज़ैर खान अभी कैमरे से सुनिए आए भाई, इंशाल्लाह आएंगे तो आपको ज़रूर कोऑर्डिनेशन में देंगे बात, फ़िलहाल तो नहीं है भाई, माशाल्लाह। वालेकुम अस्सलाम मोइन अख्तर, एग्जैक्टली भाई, बहुत खूबसूरत है माशाल्लाह। अल्लाह पाक नज़र बद से बचाए भाई, आमीन समा आमीन। अयान मलिक, बहुत शुक्रिया भाई, आपका ये मोहब्बत होगा, आपकी इज़्ज़त होगा, आई रियली रिस्पेक्टेड, थैंक यू सो मच भाई, माशाल्लाह। ये जोड़ा देखें, माशाल्लाह। एक लाल कान में है और एक काले कान में, ये देखें आप, ब्यूटी देखें, एक लाल कान में, एक काले कान में। वालेकुम अस्सलाम भाई, वालेकुम अस्सलाम, माशाल्लाह। साहिवाल, कुतुब मीनार, माशाल्लाह, माशाल्लाह। कुतुब मीनार, ये अलादीन खड़ा हुआ है, माशाल्लाह। आ रही है इधर तस्वीर अच्छी है, कुछ तो काम की आई होंगी। माशाल्लाह, साहिवाल बहुत पसंद है, ये साहिवाल मेरी पर्सनली बहुत अच्छी नाम का बछड़ा है, बनाओ बछड़े के बड़े प्यारे हैं। अकमल खान भाई, कम नहीं है माल, माल जो पीछे भाई फार्म पे और होता है, डिस्प्ले करने के लिए थोड़ा प्रॉपर तरीके से करते हैं, जैसे जैसे यहाँ से सोल्ड आउट होते जाते हैं जानवर, पीछे फार्म से ले आते हैं भाई, माशाल्लाह। चोलिस्तानी बछड़ा, माशाल्लाह, चीना प्योर, माशाल्लाह। ये दो घेनिया, माशाल्लाह। जो घेनिया अभी आपको खुलवा के भी दिखाई थी, ये वही हैं बछड़ी। अभी आपको मैं अपनी फेवरेट दिखाता हूँ, एक तो ये कैनेडियन ब्राह्मण है, ठीक है जी,
और एक ये है डब्बी बछड़ी यहाँ पे। रॉकस्टार खड़ा हुआ है। माशाल्लाह माशाल्लाह। नाज़िम हबीब भाई, अभी इनका टेंट जो है वो अभी अभी ओपन हुआ है। इंशाल्लाह कोई सोल्ड आउट होता है तो वो भी आपको ज़रूर बताएंगे इंशाल्लाह ताला। रश बहुत है इधर, देखें आप काम पे माशाल्लाह बहुत रश होता है। माशाल्लाह ब्लैक एंड वाइट। ब्लैक एंड वाइट नहीं कैनेडियन उतरी थी। अरे नहीं यार, एक सुबह शुरू में ही उतरी थी। हो सकता है वो पीछे बंदी हो। चला चला, हो सकता है पीछे बंदी। ये है ना खरगोश जी। चले भाई वो कोशिश करिएगा आप लोग जमाल गैडल फार्म आएँ। ब्लॉक नंबर 1 में जमाल गैडल फार्म आइएगा और इन्जॉय करें। ठीक है भाइयों, जज़ाकल्लाह, अल्लाह हाफ़िज़।